आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ विज्ञान इन हिंदी में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपको एक ऐसे जंगली पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं जो बुखार, डेंगू, गठिया, कब्ज और यहाँ तक कि कैंसर जैसी भयंकर बीमारियों को जड़ से खत्म कर देता है। इसके अलावा इस पौधे में लगभग हर बीमारियों को हारने के चमत्कारी गुण पाए जाते हैं। आगे हम जानेंगे इस पौधे के बारे में, साथ ही यह भी जानेंगे कि यह किन बीमारियों में यूज किया जाता है और कैसे यूज किया जाता है। लेकिन इससे पहले फ्रेंड्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल हेल्थ विज्ञान इन हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए और सबसे पहले हेल्थ टिप्स की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन पाइए। आज के वक्त में इंसान का स्वस्थ रह पाना मुश्किल है, क्योंकि उसे आज कई अलग अलग तरह की बीमारियां घेरे हुए हैं और इन बीमारियों से बचने के लिए अलग अलग दवाइयां खाता है, जिससे इन दवाइयों का बाद में उस पर बुरा असर पड़ता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी अलग अलग बीमारियों के लिए अलग दवाइयां खानी पड़ती हैं तो आप सिर्फ एक नेचुरल चीज से कई बीमारियों से राहत पा सकते हैं, और वह चीज है एक गिलोय का पौधा। गिलोय हमारे आसपास पाया जाने वाला जंगली पौधा है, जिसके तने और पत्ते कई बीमारियों के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। चलिए फ्रेंड्स, जान लेते हैं कौन सी बीमारियों में यह कैसे और इस्तेमाल किया जाता है। ज्वर या बुखार। अगर आपको बुखार है तो आप 5 से 4 पत्ते गिलोय का तना, नीम की छाल का अंदर वाला हिस्सा और 1 चम्मच धनिया पाउडर लेकर काढ़ा बनाएं, फिर इसका सेवन करें, जल्दी बुखार ठीक हो जाएगा। डायबिटीज यानी मधुमेह। अगर आपको मधुमेह डायबिटीज है तो आप गिलोय के तनों का रस निकाल कर रोजाना पिए, आपका शुगर लेवल कंट्रोल रहेगा। डेंगू मच्छरों द्वारा फैलता है। इसमें व्यक्ति को तेज बुखार, कंपन और शरीर में दर्द बना रहता है, क्योंकि इसमें रक्त की प्लेटलेट्स गिर जाती हैं। तो ऐसे में गिलोय बहुत ही कारगर होता है। इसके लिए आप गिलोय का रस, एलोवेरा जूस, पपीते की पत्तियों का रस और अनार के रस का मिक्सचर बनाकर पिए। इससे प्लेटलेट्स बढ़ जाती हैं और डेंगू का खात्मा हो जाता है। गठिया के रोगी पानी में गिलोय के तने को कूट कर उसमें 4 से 5 ml आरवंटी का तेल डालें और फिर काढ़ा पकाकर इसका सेवन करें। इसके अलावा आप गिलोय पाउडर को दूध में डालकर इसका सेवन करें, आपको इससे दर्द से निजात मिलेगी। दाद और एलर्जी। अगर आपको किसी भी प्रकार की एलर्जी या दाद है तो आप गिलोय के सेवन से बेखत्म हो जाएंगे, क्योंकि गिलोय हमारे ब्लड को साफ करता है और एलर्जी का मुख्य कारण होता है। कब्ज और अन्य पाचन संबंधी समस्या। कब्ज एक ऐसी परेशानी है जो इंसान को कभी फलने फूलने नहीं देती, क्योंकि इसमें ऐसे व्यक्ति में कितना कुछ भी खा ले फिर भी उसका शरीर स्वस्थ नहीं रहता, स्वस्थ ना रहने के कारण, क्योंकि उसका भोजन ठीक से नहीं पच पाता है। इसके परिणाम स्वरूप कई बीमारियां जन्म लेती हैं। और फ्रेंड्स, कब्ज की परेशानी को दूर करने के लिए आप गिलोय की छाल के पाउडर को गुड़ के साथ मिलाकर खाएं, आपका पेट साफ रहेगा। पाचन तंत्र को सुचारू रूप से चलाने के लिए आप आंवला पाउडर और गुड़ के साथ साथ आधा ग्राम गिलोय पाउडर मिलाकर इसका सेवन करें। इसके पाचन तंत्र के साथ सभी अंग सही से काम करेंगे और स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, तभी हम कहते हैं कि गिलोय जंगली पौधा नहीं, संजीवनी है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट करके पूछ लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। टेक केयर एंड बाय बाय।